ठीक है ना, वो बहुत कॉम्प्लिकेटेड चीज नहीं है। आईसी कैसे उठा रहे हैं ये देख लो, ये आपकी यहाँ पे कुछ नहीं है, ठीक है। इसको हटा दीजिए, ये डिस्टर्ब। अभी जो स्क्रैच आया है ना नीचे, ऐसा जरूरी नहीं है 350। हमने इंसर्ट किया क्या, नहीं, थोड़ा सा इंसर्ट किया और इसको हल्का से बंद कर दिया, ठीक है। अब पहले एक काम करो, हल्के हाथ से आईसी को क्लीन करो, ठीक है। आईसी को क्लीन करो और बोर्ड को क्लीन करो। पहले आईसी करेंगे। अरे कुछ भी कर लो यार, हम तो कह रहे हैं पहले बोर्ड ही क्लीन कर लो। जहां तक हमें उम्मीद है कि तुम्हारे बोर्ड पे स्क्रैच नहीं है, ठीक है। चलो हम ही दिखा दे रहे कैसे क्लीन कर रहे हैं, ठीक है।